आज हमने सोचा कि बजिस का केज चेक कर लें। जब हमने देखा कि सारे बजिस तो गायब हो गए थे। अरे अरे, हमें याद आया उन्हें केज क्लीन करने के लिए दूसरे केज में डाला था। तो केज क्लीन होते ही उन्हें वापस से केज में डाल दिया। Amazing! इनकी ग्रोथ तो काबिले तारीफ है, इन्हें किसी की नजर न लगे। ये भी बहुत खुश लग रहे हैं और विसिल कर रहे हैं। बजिस की डेली अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। बाय बाय।